यहाँ पे देखिए सीरीज बोर्ड यहाँ पे ऑफ करूँगा, ये स्विच सिंगल वे स्विच है, इसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। अगर आपको इसको चेक करना है कि कैसे बनाते हैं, वीडियो मेरा चैनल में अभी रिसेंटली लगभग 15 दिन पहले इसको डाला हूँ, तो इसको भी आप चेक कर सकते हो। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और इसको परचेस करना है तो आई बटन में लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसका फीचर देखिए, सीरीज में दिया हूँ। अभी देखिए मशीन चलाऊँगा तो सीरीज चलेगा। अगर आपको ये मशीन को चलाना है डायरेक्ट, तो यहाँ पे स्विच को ऑन करना है। ऑफ करोगे तो सीरीज आ जाएगा, ऑन करोगे तो सप्लाई हो जाएगा। जैसे कि ऑन करूँगा, मशीन चलने लगेगा। तो बहुत अच्छा आपका आइडिया है, मैं यूज़ किया हूँ। तो इसको आपको चाहिए तो बहुत टाइम बच जाएगा आपका।